गाइस, उम्मीद है कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं सामू उस्मानी और आप लोग देख रहे हैं उस्मानी पेट्स एंड कैटी व्लॉग। और ये देखें, ये मेरे पेट्स जानवर और परिंदे यहाँ पे हैं। मैं आपको दिखाता हूँ मैंने क्या क्या पाला है। ये देखें, आ जाओ। ये सारे खरगोश घास खा रहे हैं। घास बहुत ज़्यादा शौक से खाते हैं। और मैं आपको इनका घर दिखा देता हूँ। ये इनका पिंजरा है, पूरा काफ़ी बड़ी जगह है। ये देखिए खरगोश इसके पीछे बैठते हैं, वो बैठा हुआ है खरगोश।
वीडियो को लाइक करके चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।